अच्छा बच्चों, रा से क्या होता है? एक एक बताएंगे, एक एक बच्चा खड़ा होके बताएगा मेरे को। हाँ, रा से बताओ। वेरी गुड। हाँ हाँ बोलो। हाँ वेरी गुड। पूजा तुम बताओ। निशा तुम बताओ। खड़े हो जाओ, बताओ बताओ। खड़े हो जाओ, खड़े होकर बताओ। वेरी गुड। दीपा तुम बताओ। दीपा तुम बताओ। वेरी गुड। नाजो तुम बताओ।